हेलो गाइस, व्हाट्सअप एंड वेलकम टू माय चैनल। हमने ये एसर का एच सीरीज़ का नया टीवी ख़रीदा फ्रॉम अमेज़ॉन। अभी मैं आपको इसको क्लैरिटी दिखाता हूँ इस टीवी का। Okay, I'll just track on. You freeze his chains with your axe so he can't run and latch him onto something. No, too dangerous. It's a good plan. Let's move. Right. इसका क्लैरिटी बहुत ही अच्छा है। आई लव दिस टीवी। ये VA पैनल का टीवी है। ये सामने से बहुत ही शानदार दिखेगा, लेकिन फ्रॉम द साइड कॉर्नर आपको पिक्चर थोड़ा सा डल दिखने चालू हो जाएगा, विच इज़ एक्सपेक्टेड फ्रॉम अ VA पैनल। We will not rely on what he taught you. Next time, we do it my way. इसका ऑडियो 60 वॉट का है। मैं इसका साउंड बढ़ा के बताता हूँ आपको। इज ऑन द मूव। इसको मैंने 60 पे किया था, अराउंड 60। इसका साउंड बहुत ही बढ़िया है। आपको इसमें साउंड बार की भी ज़रूरत नहीं है। 60 पे इतना आ रहा है, 100 पे कितना आएगा सोचो ज़रा। मैं आपको थोड़ा साइड एंगल में दिखाता हूँ, साइड एंगल में कैसा दिखेगा। आप इसको एक्सट्रीम कॉर्नर में ना देखें तो बढ़िया रहेगा। थोड़ा सा साइड कॉर्नर से देख सकते हो, लेकिन फ्रॉम सेंटर इट इज़ बेस्ट टू व्यू। अगर आपको कोई कमेंट्स क्वेश्चंस रहेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शंस में पूछिए, मैं उसका ज़रूर जवाब दूंगा। मैं आपको कोई दूसरा वीडियो चालू करके बताता हूँ। Echoes on the third deck for RV. Be advised, power entry point is clear, but that window is rapidly closing. 3 minutes. इसमें मूवी मोड बहुत ही बढ़िया है। I chose to take you alive. Thank you, and let me know if you have any questions or doubts in the comment sections. I will definitely help you. Who did?